बहुत क्या सारी ऑफरोडिंग करके पता हमें है कहानियाँ हैं, कहानी में हम पम कुछ पररररम। होते हैं तो उसका टेस्ट और पहाड़ों के नीचे बैठ के मैगी खाने की जैसे कभी कभी जो ये आधी लगती है, आधी लिख दे तू, आधी रह जाने दे, थोड़ा सा बॉईल जाने दे। जिंदगी है जैसे बारिशों का पानी, आधी भर ले तू, आधी बह जाने दे, जाने दे। हम समंदर का एक खतरा है यार, समंदर है हम मिक्स कर देंगे पम और पररररम। सर्व कर देंगे और हमारा जिनके एकदम रेडी है। बहुत मजा आया हमें इसको बनाने में।